الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولاً كريماً واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربيان صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم ربكم أعلم بكم من تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا صدق الله العظيم. صلوا عليه وآله من جاء نذير بشير نذر من
together the countries of South Asia and guaranteeing peace in the region. FAAS stands for South Asian Association of Regional Cooperation. The beautiful tribunal is prepared by Ms. Nadia Bhutul. Association for Regional Cooperation. Foundation of this organization was laid in 1980. The concept was proposed by Bangladesh. The organization started proper working in 1985. It has worked positively to maintain peace in South Asia. Nepal. A land of Mount Everest. Nepal, an independent kingdom situated in south of the Great Himalaya. It is an agricultural land. The literacy rate is estimated only 15%. Bhutan. The name of Bhutan means a land of thunder dragons. Bhutan has often been called hermit or forbidden kingdom. An admission of farmers is still discouraged. Maldives, a land of islands, shaded islands and spoiled beaches of Maldives. Lots of sunshine attract tourists to Maldives. Islands were settled by Buddhist peoples from Southern Asia. India is a great landmass of South Asia. It is the home of one of the world's oldest and most influential civilizations. The fine art, dance, music and drama are at its peak. Bangladesh, a land of rivers, highest population density in the world, national anthem My Golden Bengal. Apart from religion, all of Bengalis share a common cultural heritage. Sri Lanka. Sri Lanka means resplendent land, shaped like pearl or teardrop. It is one of the world's most beautiful countries, famous for fine tea and gemstones. And footprints of Buddha are present on Adam's Peak. Pakistan. Independent-minded Pakistan and Kashmiris. Hospitable Punjabi. Brave and courageous Baloch. Hardworking and devoted Sindhi. Are the recognition of Pakistan on the globe. Pakistan has played a vital role in bringing all these seven countries together and maintaining peace in the region. Thank you.
guys of Mehdi Shah. Salam Haider, Ali Zuhair, and Rahman will come for the performance. America, the most powerful country. We Americans have the luck of the devil. Whatever we think, we do. Whatever we desire, we get. We rule the whole world. We are the masters of the whole world. The world is ours for us, whose reins are in our hands. It runs when we want, it stops whenever we like. We are born to conquer, to kill. Whether the war of weapons, or war of words, we are always victorious. Hello, Mr. Tower. You seem to be in very high spirits. My brother, my chum, my lovely Britisher. I was very happy and talking to myself. Happy and talking to yourself? I was taking pride in domination of the English all over the world. Oh, we are proud of each other. The world is under our feet and dirt of our feet. What a strategy and trickery! We have played on our worst enemies, the Muslims. Once used to believe in unity and brotherhood, now they are separated and disunited. This is what we want under the pretext of terrorism. We are succeeding to change the concept of jihad. Of course. The concept of jihad is really dangerous for the unbelievers because it brings the Muslims under one banner of Islam. We have struck at the root of their unity. Now they are separated and disunited. Among the Muslims, whosoever speaks of their rights and talks of freedom and liberation is snubbed as terrorists. Truly speaking, under the pretext of terrorism, we ourselves are terrorizing the whole world. We, the English, are real terrorists. What are you saying? It's true. We are crying this way terrorism for others so that we may not be called as terrorists. Although, I am a Britisher, yet not a Christian. Inwardly, I am a Muslim. As a Britisher, it's my duty to be loyal to my government policy. But as a Muslim, my feelings and sympathies are with the innocent Muslim who have been subjected to cruelty and victimization. There seems no justice existing in the Christian and Jew world. What was the crime of innocent Afghan people? For searching a single individual, Osama bin Laden, the whole of the country was destroyed. The innocent civilians were killed and made crippled. Is it justice? No. It is the mockery of justice. If you people needing are an individual, Osama bin Laden, then why up till now you are unable to find him in spite of latest satellite searching technology? Al-Qaeda members hiding in the caves can be sighted out and arrested through satellite cameras. Then why not Osama bin Laden, for whose search unimaginable quantity of ammunition and bombs were thrown in the cities of Afghanistan? Perhaps the motive was not to catch a single individual, but to destroy a poor, wretched Muslim country. Again, it is the height of injustice. Iraq, which has already been torn by a number of unjust sanctions, is your target again. The UN inspectors searched every nook and cranny, but found no traces of nuclear weapons. But still, Uncle Sam is looking with bloodshot eyes. In Palestine, why you people are conniving at cruelty at the hands of Israelis? In Kashmir, the Muslims are being butchered. Women, children are undergoing cruelties of all kinds. Why doesn't America take action against the poor Indian forces? Perhaps Christian and Jews are the eternal enemies of Islam.
and they can never be the friends of the Muslims. Who is this fool coming in my room? Hold on. Why did you come in? Who are you? Take it easy. It's some Devesh. Baba, tum kidhar se aaya hai? Oh Baba, Devesh fool ka bhi bada koi tikana hota hai. Kabhi is jagah to kabhi us jagah. ये बंदा कौन है? मुझे उसके रवैये से लगा यूसुफ बड़ा मुतकब्बिर बड़ा बेसब्रा है. अल्लाह पाक जब किसी को बड़ा देना चाहता है तो उसके अंदर जरूर तकब्बुर पैदा कर देता है. ये किस मुल्क का बाशिंदा है? बाबा ये अमेरिका का अंग्रेज है. इसको अपना काम पर फखर है. मुसलमानों को कमजोर कहता है, उन पर क्या कहे लगाता है. मैं भी अंग्रेज हूं लेकिन मुसलमान. माशाल्लाह, अल्लाह ताला ने आपको ईमान की कुवत से नवाजा है. What is ईमान? What is he talking about? तू ईमान की बातें करता है. ईमान क्या होता है? ईमान एक लिखी हुई वर्ड है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है. गॉड भी उसी का साथ देता है जिसके पास दौलत और कुवत होता है. बाबा, दौलत और कुवत वाले अगर जालिम और मुतकब्बिर हो तो अल्लाह कमजोर और मजलूमों का साथ देता है. वो मालिक बड़ा बेनियाज है, चिड़ियों से बात मिला देता है. मुसलमानों के पास दौलत भी है, कुवत भी है, पर किस्मती यह है इन सारे जराये को इस्तेमाल करने के मुसलमानी तरीके भूल चुके हैं. दूसरी तरफ इसमें नया की चाल चली है. हमें कौम होते हुए भी अलग अलग हो गए हैं. हुकूमत और भाईचारे का फुकदान इनके मुसलमानी जज्बे को खून की तरह खाया जा रहा है. बाबा, मैं तुमको अपना कहानी सुनाता है. मेरा फादर मुसलमान, मेरा मदर इंग्लैंड का अंग्रेज. मेरा सारा तरबियत मेरा फादर ने किया. काश आज के मुसलमान भी इस्लाम का तालीमात पर अमल करे. आप सही कहते हो, आज का मुसलमान इस्लाम से दूरी की सजा भुगत रहा है. हम अपने अल्लाह और रसूल कबूल चुके हैं. यही वजह है कि ईसाई और यहूदी हम पर गलबा हासिल कर रहे हैं. आए मुसलमानों, अपने माजी और तारीख पर नजर उठाकर देखो. आज से 1400 साल पहले वाले मुसलमान की खूबियां अपने अंदर पैदा करो. गुजर हुनैन के मुसलमान सिपाहियों का अपने अंदर जज्बा पैदा करो. मेहनत, सच्चाई और ईमानदारी का दामन छोड़कर अपने आप को कमजोर और रुसवाना करो. दुश्मन हमें अलग अलग करके हस्ती से मिटाना चाहता है. आओ आओ इकट्ठे हो जाओ. अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा. अल्लाह और रसूल को राजी कर लो और अगर हम कमजोर भी हुए तो वही हमारा आदमी राजू होगा. हक अल्लाह, हक अल्लाह. मेरा वतन मेरे पर आज जमता रहे. अफवाहों की जिंदगी, दिनों की जिंदगी में मुस्मिर है. इन फजाओं, इन हवाओं में अपनी खूबसूरत आवाजों का रंग भरने और अपने आप को पुरजोश और पुरअज़्म पद साबित करने के लिए हमारे नगमा सरा स्टेज पर आ रहे हैं कि हम जिंदा कौम हैं. ये सर लागत अली की पेशकश है और नगमा सराओं में शामिल हैं शगुफ्ता नजीर, नीलम तारिक, जहरा इसहाक, सीमल अलवार, नौशीन, रुबाब सयाल, तहरीम मकसूद और अली अहमद सयाल. I'm not afraid.
as this stone, as red as this sun, and here as sad as this wind of pain. Soon afterwards, her wish comes true. She is alone, the baby daughter, just as she had imagined, with red cheeks, dark skin, and black hair. So she calls her Snow White. Oh my sweet, I am so happy having you. Oh my sweet little Snow White, you are just like I wished for. Then the queen died, leaving the baby to be brought up by her husband, the king. Within a year, the king marries again. The new queen is extremely beautiful, but she is selfish. She is a magic mirror that she looks into every day and asks a question. Mirror, mirror on the wall, who is the fairest one of all? The mirror at once replies, "Oh queen, I can truly say you are the fairest one of the state." Meanwhile, the Snow White is growing up and becoming more and more beautiful. One day when the queen asked, "Mirror, on the wall, who is the fairest one of all?" The mirror replies, "Oh queen, your time has passed away. Snow White is the fairest one of the day." Looking at the stepdaughter, the queen sees the truth of the mirror works, and she hates her with all her heart. In her fury, she calls for a huntsman. Huntsman! Yes, Her Highness? Take Snow White into the forest, kill her, and bring me back her heart to show that she is dead. The huntsman takes Snow White into the forest. Oh, please, please, just keep me here. I promise that I will never go home. Oh, please, please. Okay, run and never return. So the huntsman take an animal heart and show it to the queen. Snow White is now helpless and homeless. She lives here and there with fear. Oh God, where shall I go? Please help me. And at last she glimpses the little cottage. As Snow White is hungry, she eats a little meal. And lay down on one of the little bed. Unknown to the sleeping girl, that the cottage belonged to seven dwarfs, who work in fields all the day. He got home from the earth. Okay. So Snow White stays with the
wolves. She took their meat and tears for their throats. But now for someone to talk to you and belong to. In the palace, in reply to the queen question, the maid replies to her that Snow White is still the fairest of all and alive in forest in a divorced house. Screaming with rage, the queen disguises herself, takes a basket full of pretty things and poisoned apples, not at the day. Snow White in heart longs to look through the laces and ribbons in stranger's basket. But she remembers her friend's warning never to open the door to the stranger. Still, she cannot resist talking to the woman through the open window. You are wise not to open the door to our strangers, but to show that there are no hearts in you. Please take this red shiny apple. Do try this lovely apple. It's delicious, my child. No one can see no harm in the shiny apple. She takes a big bite and fell lifeless. When the dwarfs come home, they see Snow White lying lifeless on the floor. They do everything they can save her, but it's too late. So they make a coffin. He goes to the dwarfs. Let me take her home with me so that she can lie in our palace as she deserves. The dwarf discussed the matter and agreed carefully. They helped the prince to lift the coffin. But as they do so, the piece of apple that caught in Snow White's throat fell on. She opened her eyes, looked at her friend and smiled. Snow White and the prince lived happily ever after. And the wicked queen, she's so eaten up with rage and anger that she died soon after, leaving the couple to enjoy their lives in peace. Yeah.
Din bin Shaifuddin bin Rafiquddin bin Imamuddin tuk tuk besati aur flambu fati Berang aur Benu studio se aap sabko khushamdeed kehta hai maaf kijiyega muh se sach nikal gaya aap sabko khushamdeed kehta hai aaj hum aapki mulaqat siyasat ke ek aise pite hue muhre se kara rahe hain जिन्हें आवाम हर बार किक मारकर
किसी न किसी तरह असेंबली में पहुंचा ही देती है। इस दफा भी वो उम्मीदों की उम्मीद तक असेंबली की हसीन वादी में उतरना चाहते हैं। देखते हैं उंगली छूटती है या असेंबली टूटती है। मुतासिरी में सियासत में आपकी बुलंद निगाही और उनकी रू स्याही के दरमियान ज्यादा देर हायल नहीं होना चाहूंगा। आपकी आहों के शरारों और हिचकियों के अंगारों में तशरीफ लाते हैं फूटा से बादानी साहिब। फूटा से बादानी साहिब बस करें नहीं बस करें, ये स्टूडियो है। बुटा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वैसे मेरे पास डिटॉल भी नहीं और मैं हर ऐरे गैरे से हाथ भी नहीं मिलाता। बुटा साहब यही बात आपने अभी खुद को भी तो लगाया है। क्या कहा? कुछ नहीं। बुटा साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे बुलाने पर तशरीफ लाए। आपने इस बेरौनक स्टूडियो की रौनकों में बहुत इजाफा किया। बस जी रौनके तो हमारे दम से हैं। जब हम पैदा हुए तो घर की रौनक में इजाफा किया। कैसे बेटा साहिब? क्योंकि हम अपने वालिदैन की 18वीं औलाद हैं। माशाल्लाह। इसके अलावा हमारे पैदा होने की खुशी में सरहदों पर मेला बारी भी शुरू थी और माशाल्लाह मुल्क में माशाल्लाह भी लगा हुआ था। और जब हम 5 बरस के हुए तो मोहल्ला में दफा 144 रूपये हो गया। बस रंग के ही रंग के हैं बेटा साहेब। तो आपने खूब रंग के लगाई। खैर ये बताइए कि कैसे पता चला कि आप में सियासत के जरासीम पाए जाते हैं? ये भी कोई पूछने की बात है? जैसा कि हमारे बाकी भाइयों को टायर चुराने और हमें टायर जलाने की आदत है, मिजाज शुरू से सियासी रूप आया है। वह बेटा साहेब आप ये बताइए कि इलामा इकबाल फरमा गए हैं, निगाह बुलंद सुखन दिल आवाज क्या पुरसोज, यही है रखते सफर मेरे कारवां के लिए। आप इस शेर के मुताबिक क्या कहेंगे? जनाब इस मेहर पर तो हम ही पूरा उतरते हैं। वो कहते निगाह इतनी बुलंद के कसम लेने सामने वाली कोठी की तीसरी मंजिल पर लगी रहती है। सुखन इतना दिल नवाज, इतना दिल नवाज कि मेरी एक कॉल पर, सिर्फ एक कॉल पर फिल्म इंडस्ट्री की तमाम हीरोइंस इकट्ठी हो जाती हैं। और जहाँ इतनी फुरसत कि हर वक्त शम्मा के लिए तड़पती रहती है। अजी कोई मैार की गुफ्तगू कीजिए। आप अवामी मसावात का नारा लगाकर सियासत के मैदान में आए थे, ये बताइए कि इस दफा आप क्या प्रोग्राम लेके आए हैं हमारी अवाम के लिए? फिर वही दिल लाए हैं। मैंने दिल का नहीं अवामी फलाह का प्रोग्राम पूछा है। जी मेरे अपने इलाके में 10 बंगले हो गए हैं, मुल्क के हर बड़े शहर में 3-3 बंगले हैं और मेरी मिलों की तादाद भी 2 दर्जन हो गई है। लेकिन भुट्टा साहिब इससे अवाम की खिदमत का तो कोई पहनेरा निकला? देखिए जी मिले मैंने इस मुल्क में लगाए, मेरे खूबसूरत बंगलों की वजह से मुल्क की खूबसूरती में इजाफा होगा, और क्या चाहिए। चलो छोड़े भुट्टा साहब, आप ये बताएं कि मुसावात के नारे पर आप कैसे अमल पैरा होते हैं? देखिए जी आप रहते हैं मरले के घर में, रहते हैं तो मेरे कबूतरों का काबू कैद मरले का है। आप देसी घी खाते हैं रमजान के रमजान, हम उनसे मुर्गों और बटेरों के सर चपड़ते हैं रोज के रोज। आप गोश्त खाते हैं ईद के ईद, हमारे कुत्ते खाते हैं रोज के रोज। इससे ज्यादा मुसावात आपको किस माई के लाल के यहां मिलेंगे? भुट्टा साहब आप ये बताइए आपने तामीर वतन का आखिर ऐसा कौन सा काम कर दिया कि इस दफा फिर आप वोट मांगने चले हैं? आखिर किस बुनियाद पर आप एक मरतबा फिर असेंबली की जीनत बनना चाहते हैं? देखिए जी जीनत का निधि मानना है कमजोरी है हमारी। और वैसे जहां तक काम का ताल्लुक है तो मैंने अपने कोठी की जुबाश और आज पर 80 लाख लगाकर और अपनी गाड़ी के गिराज पर 50 लाख लगाकर बेरोजगारों को रोजगार मुहैया किया। लेकिन भुट्टा साहब से तामीर वतन का तो कोई पहलू नहीं निकलता। आप कहीं यहाँ पर क्या निकालने बैठे हैं? आप तो अमेरिका से आप 16 तैयारों की रकम पर वतन में निकलवा सके, अपने मुल्क से दहशतगर्द में निकलवा सके
और अगर आपने इस भरी महफिल में कोई पहलू निकालने की कोशिश की गई तो आप पर उमरानी और फहाशी का इल्जाम लगाकर फिल्म सेंसर बोर्ड का चेयरमैन न बना दिया तो भुट्टा शेख नाम नहीं। अजी शेख साहेब, आप तो अभी से इंतकाम सियासत पर उतर आए। हम कोई कर्ज रखने के काबिल नहीं सिवाय बैंकों के। माशाल्लाह, सारे नसीब फरमा गए हैं। गवाह दी हमने जो सात से निराश पाई थी, गवाह दी हमने जो सात से निराश पाई थी, सुरैया से जमी पर आसमान हमको दे मारा। देखे जी, आप ये सुरैया का नाम भी मत लें, क्योंकि जब उसने और उसके भाइयों ने हमारी पिटाई की तो हमारी तीन पसलियों फ्रैक्चर हो गई। जहां पर उसके भाइयों के डंडे पड़े वहां पर मीठा मीठा दर्द होता है, और जहां पर उसके सैंडल पड़े वहां पर मीठा मीठा दर्द होता है। बेटा चाहे आपने खूब याद दिलाया, इससे आपके माजी के बारे में कुछ पूछ लिया जाए। क्यों नहीं, बुरा ना मानिएगा, मैंने सुना है कि आप दौरे जवानी में बहुत आवारा थे। आपने सुना नहीं, वो शायर साहब कह गए हैं, आवारगी में हद से गुजर जाना चाहिए लेकिन कभी कभार तो घर जाना चाहिए। तो जनाब, जब तारड़ जैसा बीबा बंदा निकले तरी तलाश में और अताउल हक कासमी जैसा शरीफ इंसान अपनी आवारगियों पर शौक आवारगी के नाम से किताब लिख सकता है, तो फिर जनाब हमारे भी सीने में दिल है कोई मिल तो नहीं। बुड्ढा साहब, एक दफा फिर माजरत के साथ कहूंगा, मैंने सुना है कि आप दौरे तालाबिल्मी में खवातीन को ताकते और उनका पीछा किया करते थे। वो आंखें क्या जो खवातीन को देखने में पलक झपकने की जसारत करे। और वैसे भी शायर साहब फरमा गए हैं, नरगिस की आंख से तुझे देखा करे कोई। और जहां तक ताल्लुक है उनका पीछा करने का, तो मैं उनका पीछा नहीं किया करता था बल्कि वो मेरे आगे चलती थी। बुड्ढा साहिब, बहरहाल गुज़िश्ता रहा सलवात, आइंदा रहा एहतियात। एहतियात तो मैंने बहुत की, लेकिन मेरी अहलिया तो खबर हुई, मेरी अहलिया कोई और है। बुड्ढा साहिब, आप अपनी बातें छोड़ें, हमें ये बताएं कि आवाम का मेयार बुलंद करने के लिए आपने क्या किया है। मैंने अपनी तमाम मिलों के मैनेजरों को हुक्म दे दिया है कि आटा घी और चीनी महंगी कर दें। इससे क्या होगा? इससे होगा ये कि जब ये चीजें महंगी होंगी तो आवाम की दस्तरस से दूर होगी। जब ये आवाम की दस्तरस से दूर होगी, आवाम इनको हासिल करने के लिए कोशिश करेंगे, इस तरह मुल्क तरक्की की राह पर गामजन होगा और आवाम का मियार बुलंद होगा। बेटा साहब, ये तालीम बुलंद करने के लिए आपने क्या किया? मैंने अपने प्राइवेट इदारों की फीसें माशाल्लाह इतनी बढ़ा दी है कि उनमें हर गरीब ऐरा गैरा मत्थू खैरा हासिल नहीं कर सकेगा। बेटा साहब, गरीबों के लिए आपकी सोच बड़ी कातिलाना है, जबकि हमने सुना है कि आप खुद एक गरीब पकौड़ा फरोश के बेटे हैं। ये किसने कह दिया आपसे? हमारे वालिद तो बेसन इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का कारोबार किया करते थे, और जहां तक ताल्लुक है कातिलाना सोच का, तो वो रहम दिलाना हो सकती है बशर्ते के गरीब की बेटी खूबसूरत हो। बुड्ढा साहिब, आपकी नजर आपकी सोच सिवाय खवातीन के और कहीं नहीं जाती। शायर मशरिक साहब फरमा गए हैं, जब के वजूद जंग से है तस्वीर कायनात में रंग। शेख साहिब, ये बताइए कि दौरे तालिब इल्मी में आप अपने किस उस्ताद से ज्यादा मुतासिर हो? अल्लाह खुश रखे उनको भी। एक तो उन्होंने शादियां तीन की थी, दूसरा पीरियड खत्म होने के 10 मिनट बाद आते थे, बड़े अच्छे लगते थे। चलो छोड़ो बुड्ढा साहिब सब कुछ, ये बताइए कि आपने अपनी पार्टी का नाम क्या रखा है? हमने अपनी पार्टी का नाम रखा है लोटा लीग। लोटा लीग? अरे बुड्ढा साहिब, ये क्या नाम हुआ? ये दूरअंदेशी की बात है, तुम्हारी समझ में नहीं आएगी। देखिए भाई, हर किसी ने घूम फिर कर उसी पार्टी में आना होता है जिसमें हुकूमत बनानी हो, तो हमने दूरअंदेशी का मुजाहरा करते हुए अपनी पार्टी का नाम ही लोटा लीग रख दिया है। बुड्ढा साहिब, इस दफा हुकूमत ने बीए की शर्त रखी है, क्या आप इस मतलूबा मैार पर पूरे उतरते हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे मैार की तस्दीक तो सबने की है। जहां तक ताल्लुक है बीए का, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने बीए किया है। बीए? जी हाँ। साहब,
ये क्या बदतमीजी है? मुंह उठाकर आप लोग कहाँ घुसे चले आ रही हैं? बदतमीजी बदतमीजी तो पिछले 54 वर्ष से ये इस मुल्क के साथ कर रहे हैं। वो आपको बुरी नहीं लगी? वैसे जहाँ तक इधर घुसने का सवाल है तो वो मैं खुद यहाँ नहीं आना चाहता था। इन लोगों के पुरजोर इसरार पर यहाँ आया हूँ। आप इन्हें इज्जत देकर अवाम के जख्मों पर नमक पाशी कर रहे हैं। देखिए देखिए, आप मेरे मुअज्जिज मेहमान से बद तहजीबी बरत रही हैं। कैसे मोसेस? गरीबों के बच्चे इनकी जाली दवाइयाँ खाकर मौत के मुंह में पहुँच गए। आप यहाँ अपनी सियासत पर चमकाएं। आपने इन्हें सियासत चमकाने के लिए स्कूल प्रारंभ किया? अरे ये तो सिर्फ सियासी कारोबारी चमकाना चाहते हैं। बच्चों का मुस्तकबिल तारीफ करना इसलिए कोई कसर नहीं छोड़ी। इलाके में आला तालीमी बिहार के मामले इदारे को इसलिए बंद करवाने की मजबूर पुलिस सिर्फ इसलिए थी इसलिए गुरबा के बच्चे भी बढ़ते थे। वो तो शुक्र है उस्मान अली साहब आने आ गए। देखिए आप अभी बच्चे हैं, आपको सियासत का कुछ नहीं पता। हम बच्चे जरूर हैं मगर अकल के कच्चे नहीं। हम बड़े होकर वोट इन्हीं लोगों को देंगे जिनकी सोच इस्लामी और पाकिस्तानी हो। वैसे शेर साहब, आपके लिए खबर है कि आपकी बीए की डिग्री के खिलाफ मुकदमा आपके फरीक ने जीत लिया है और आपकी जाली अदविया की फैक्ट्री पर अभी छापा पड़ा है और नादेहिंदा होने की वजह से आपकी सारी जायदाद जब्त कर ली गई है। क्या ख्याल है शेर साहब, आपको किस शय की जरूरत है? पानी, पानी। अपने बाप के खावांगे, भुट्टा सेक के खावांगे, अपने बाप के खावांगे, भुट्टा सेक के खावांगे। तुम मुझे क्या सेक के खाओगे? मैं तो कैंसर बन के तुम्हारे रगों में उतर गया हूँ। और वैसे हराम खोरो, तुम इतना खा खा के भी मेरे नहीं हो सके। सेठ जी, चंबन साहब इस अर्जेंट काम को खा खा कर भी आप उसका नेक ना हुए तो हम सिर्फ दो तीन माह क्या ख्याल है? हमारे वतन को कैसे सियासतदानों की जरूरत है? ऐसे सियासतदानों की या फिर ये फैसला आप लोगों के हाथ में है। शुक्रिया। जी हाँ, फैसला आप लोगों के हाथ में है लेकिन फनकारों को दाद जरूर दे दिया करें। Hey!
I am living my fun. I am very happy. Beautiful trees, cool breeze. I think I can stay here for a long time. I have a lot here for my lunch and dinner. Oh! Wow! It's a very nice tree with lovely green leaves. I must eat these leaves. No, no! Dear God! Don't eat my leaves! My beautiful leaf! Oh, crazy God! Please go away! No, no! Oh, God! I was stupid! I wish for green leaf! My dear God! Give me gold leaf so that no crazy God could eat them! Me.